मौसम बदल रहा है। ऐसे बदलते मौसम में गले की खराश कब आपको अपनी गिरफ्त में ले लेती है, पता ही नहीं चलता है। गले में दर्द और हल्की सूजन से हम परेशान हो जाते हैं। यही नहीं, अगर कोरोना महामारी के इस माहौल में हल्की भी खांसी हो तो डर का आलम बन जाता है। ऐसे में आप आसान और कारगर घरेलू नुस्खों की मदद से राहत पा सकते हैं। अगर आप भी इस बदलते मौसम में खांसी से परेशान हैं, तो दवाओं की जगह प्राकृतिक घरेलू उपचार कर सकते हैं। आइए हम आपको बताते हैं कि अगर गले में खराश या खांसी हो, तो आप किन घरेलू नुस्खों को अपनाएं और राहत पाएं। गले में अगर खराश हो तो नमक के गुनगुने पानी से गरारा करना काफी पुराना उपाय है। दरअसल नमक में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो गले की खराश को आसानी से दूर कर सकता है। इसके लिए आप एक गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच नमक मिलाएं और दिन में 3 से 4 बार गरारे करें। आपको राहत मिलेगी। दूसरा उपाय, एक गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और नींबू का रस मिलाकर दिन में 3 बार पीने से भी सूखी खांसी से आराम पाया जा सकता है। दरअसल शहद हिपेटोनिक ओस्मोटिक हाइप्रोनिक ऑस्माटिक की तरह कार्य करता है, जो गले की सूजन और दर्द को खत्म कर सकता है।